मई मंथ में बारिश देखिए कितनी अच्छे से बारिश हो रही। इतनी गर्मी है यहाँ पे हैदराबाद में, धूप बारिश का साथ के बाद अच्छे से बारिश हो रही, अच्छी बारिश, इतना अच्छा है। जय श्री राम। पेंट हाउस पर आकर निकाल दिया। अच्छा वेदर तो एकदम से कूल और अच्छे से हो गया वेदर। थैंक यू वरुण देवता। इतनी ह्यूमिडिटी, अबर और ह्यूमिडिटी, आज राहत मिल रहा है। ये हमारा गार्ड पीछे वाला, ये अनार, सुपर वेदर।